यार काकी ने ठोकया ए यार काकी ने ठोकया नहीं ओए की बोलना मैं की बोलना तू कुछ नहीं बोलना तो आराम से बैठा रह मुंह चुप बोलना की माइक तो आज वीडियो में मेरा सुपर इसके जरिए हम घुमाने के बाद घुमाएंगे और इससे निकलेगी सुपर बात देखते हैं कौन सबसे ज्यादा निकाल पाता है। पहले कौन करेगा तुम या तुम? मैं। चल कर आगे नहीं आना, थोड़ा सा दूर जाओ ना, नजर नहीं आ रहा यार। मैं नहीं आ रहा, मैंने भी करना है, मैंने भी करना है, मुझे आता नहीं है। चल कर यार, फुल तेज है उर्दू बोल रहा है, उर्दू बोल रहा है। हेलो गाइस, आप लाइक वीडियो और सब्सक्राइब। गाइस ऐसे नहीं मैं करता, मैं मुंह से ही निकाल लेता हूं। चलो मेरी बारी गाइस, मेरी बारी पे लाइक वीडियो सब्सक्राइब। मैं क्या करना अब किसने करना? चल कर पैंट पे छुट्टे काला होते लिखा रहे आप पैंट जाए तो दौड़े गाइस मेरे से सही नहीं हो रहा गाइस तक मेरे से सही नहीं हो रहा 2 मिनट यार गाइस अब ये नया सुपर स्टाइल है मैं भी करना अब आप करो बूम बूम आवाज तो आ रही है घंटा मेरा देवी आवाज तो आई थी भाई अरे घंटा मेरा सारे पतोड़े ने इधर पतोड़ना है मेनू इधर ला गाइस पीछे हो जा साइड पे गाइस ये तो आज मुश्किल हो गया गाइस इधर लाओ इधर से अच्छा मेरी किचन गाइस मेरा जाए पतोड़े यार सही है था गाइस बोलो यार ऐसे नहीं सी अगे मैं कितना सामने से कीता सी जाए पतोड़े कौन तेरी पेंसिल लात रही है अरे आप हां रमेला हमारी वीडियो को लाइक भी करें और सब्सक्राइब वीडियो बनाएंगे ये वीडियो को सब्सक्राइब ये वीडियो को सब्सक्राइब ये वीडियो को लाइक सब्सक्राइब ये इसकी इंग्लिश में सब्सक्राइब वाओ सब्सक्राइब ही आपके बच्चे हैं आज इसकी मामा से बनना पड़ेगा आप इतना यही बंद करते हैं बाय इतना क्या सिखा भी दो ना कितना मामा के अब जाए बड़ा जाओ मारे भी दोस्ती ना अच्छी लगती होने कच्ची गाइस ये पागल हो गया अभी भी जान लेने लगा था बापड़ा पढ़ाऊंगा ना वो तो वीडियो बनाऊंगा भाई मुझे साइकिल की स्टार्ट बहुत करना है बस मुझे साइकिल आने वाली है अगले वीडियो की फर्स्ट तरीकों में साइकिल आएगी और मैं व्लॉग बनाऊंगा स्टंट की ठीक है गाइस मेरी भी आनी है इसके बाद यार मेरे को है नहीं रहा जल्दी है भाई मेरी भी आएगी हम लोग स्टंट की वीडियो अनबॉक्सिंग की वीडियो आएगी अगर साइकिल होएगी तभी आएगी